अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है? ठीक हो? सेहत भी है ठीक? वेलकम करना जी अपने दोस्तों ने यूट्यूब चैनल पर। ट्रैक्टर एक फोर्ड 36 का मॉडल 1985 उनका रिव्यू लैके हाजिर हुए। सब तो पहले तो एक्सल की गल करिए। इस साइड का एक्सल देसी एक वलैती अपना जनवन, टायर नवें बिल्कुल 0 मीटर, पिछले टायर नवें, अगले अद्धे टायर हैं। 1985 मॉडल, बिल्कुल साफ सुथरा क्लियर, मैकेनिकल का बिल्कुल ट्रैक्टर फिट है। गेयर हिस्सा बे आवाज़, ब्रेकां नवियां, ब्लॉक बिल्कुल शीशे तरह बेदाग, क्रैंक वलैती, हुक सीट बंपर चंगा लगो है। मॉडल 1985 शो हो रहा उसी। एक साडी छोटी जी रिक्वेस्ट है, जेडे दोस्त अब इस चैनल ते नवें, साडे चैनल सबसक्राइब कर लो ताकि साडी रोज़ाना की वीडियो ही जी तुहाडे तक आसानी पहुँचती रहे।